हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपका स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम फिर से डिप्लोमा थर्ड सेमेस्टर का ये जो पेपर हुआ था सेमेस्टर का 2019 का जो पेपर था उसको एनालिसिस करेंगे, उसको देखेंगे। आज हमारे पास ये जो पेपर है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का, मेरे पास आज हमारे पास ये पेपर आया हुआ है। तो ये 50 मार्क्स का था और मिनिमम आपको 17 नंबर पाना था। तो चलिए देखते हैं, इसमें सभी क्वेश्चन दिए हुए हैं, सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। तो आगे देखते हैं इसमें कौन कौन से क्वेश्चन दिए हुए थे। ये आपका दोस्तों, आपको बता दें कि मेरे पास ये जो क्वेश्चन है पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में था, दोनों में दिया दिया हुआ रहता है। आप जिस लैंग्वेज में कंफर्ट है आप उसमें उसका आंसर दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन इसमें पूछा था, इसमें दिया हुआ है आपका दो पार्ट, आपको 2 पार्ट्स करना है, यानी आंसर यानी 2 पार्ट। कोई भी आपको 2 क्वेश्चन का आपका आंसर देना था। तो ठीक है, आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके आप क्वेश्चन देख सकते हैं। यहाँ पे फाउंडेशन से क्वेश्चन उठाया हुआ था, इसको पहला क्वेश्चन, और उसके बाद से फेलियर ऑफ फाउंडेशन ये दूसरा क्वेश्चन था। और ये जो डैम्पनेस होती है उसको रोकने के वेरियस मेथड्स है, उससे क्वेश्चन उठाया हुआ था। उसके बाद से हमारा जो अगर दूसरा क्वेश्चन देखे तो ये टिम्बर फ्लोर पे जो आपका शॉर्ट नोट्स लिखना था। उसके बाद से आपका था यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, पैनल डोर से था कुछ ऐसा। और उसके बाद से आपका फ्लेमिश बॉन्ड एंड हेल्प ऑफ नीट स्केच, ठीक है। फ्लेमिश बॉन्ड से था और इंग्लिश बॉन्ड से था, इंग्लिश बॉन्ड और फ्लेमिश बॉन्ड का जो होता है उससे क्वेश्चन उठाया था। और उसके बाद से दोस्तों अगर आप तीसरा क्वेश्चन देखें, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे अगर आप देखें तो तीसरा क्वेश्चन आपका दिया हुआ है टेराजो फ्लोरिंग से क्वेश्चन उठाया हुआ था। और उसके बाद से आपका लिंटल क्या होता है, पर्पज ऑफ लिंटल से क्वेश्चन उठाया हुआ था। उसके बाद से आपका क्लासिफिकेशन ऑफ आर्चेज के प्रकार से आर्चेज के प्रकार पूछा था। और चौथा जो हमारा क्वेश्चन था, चौथा यहाँ पे देखें जो गुड स्टेयर, ठीक है, व्हाट आर रिक्वायरमेंट्स ऑफ गुड स्टेयर्स, ठीक है, एक अच्छे सीढ़ी की क्या विशेषता होती है, इससे क्वेश्चन उठाया हुआ था। और उसके बाद से अब आगे देखें तो आप दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन काफ़ी इजी पूछे हुए थे। और यहाँ पे देखिए पांचवा में भी 4 पार्ट, आपको 4 पार्ट केवल इसमें से 4 पार्ट करना था आपको। यहाँ पे देखे तो 1 2 3 4 5 6 क्वेश्चन दिए हुए थे, जिसमें से आपको इसका 4 पार्ट ही करना था। तो इसको आप देख सकते हैं। और आगे अगर हम इसको चले तो यहाँ पे आपको हिंदी में भी इसको देख सकते हैं। नींव का उद्देश्य, फिर इसका विफलता का कारण, नमी के रोकने के तरीके, और बहुत कुछ पूछा हुआ था। यहाँ पे आपका यहाँ पे दूसरा नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लकड़ी के फर्श था, चौखट एवं दिल्ली दरवाजे का चित्र था, फ्लेमिश बांड मैंने बोला अभी, इंग्लिश बांड फ्लेमिश बांड दोनों को बनाना था। और आगे अगर चले, आगे देखें तो आपका टेराजो फर्श था तीसरा में, इसमें भी 2 करना था। टेराजो फर्श था, फिर लिंटल था, फिर मेहराबो मतलब कि आर्च था आपका। और आर्च के बाद आपका आ गया ये चौथा नंबर का जो आपका क्वेश्चन आया हुआ है, ये सीढ़ी था, एक अच्छी सीढ़ी की विशेषता, फिर कूप सीढ़ी क्या होती है का चित्र बनाना था, ठीक है, सॉरी, कूप सीढ़ी का केवल चित्र बनाना था। और उसके जो प्रत्येक भाग का उसके परिभाषा लिखना था। फिर टिप क्या होता है, मतलब पॉइंटिंग क्या होती है उसको बताना था, और उसके प्रकार को लिखना था। तो ये भी आप कर लेंगे अगर पढ़े हैं थोड़ा भी तो। उसके बाद से आपका 5वां नंबर था, इसमें मैंने बोला 4 क्वेश्चन को ही करना था। पहला झिरीदार टिप था, और दूसरा आपका किंग पोस्ट, और जो छत होती है उसके किंग पोस्ट और क्वीन पोस्ट क्या होता है उसको बताना था। और यहाँ पे मोटार की किस्म, और यहाँ पे रैंडम रबल चिनाइट हो दोस्तों। यहाँ पे उसके बाद से आपका शायद यहाँ पे क्वेश्चन इंड होता है, नहीं 2 क्वेश्चन और हमारे यहाँ पे बचता है पत्थर एवं चिनाई अंतर, ठीक है, मसाले को मिलाने की विधि। तो काफ़ी आसान क्वेश्चन आए हुए थे। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन खत्म होता है, ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन पेपर के साथ।
दोस्तों जाने से पहले अगर अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।